Hi guys, welcome back to my channel. This is Shaikh Irfan once again with the new video. और मैं हूँ अभी दुबई मॉल में और जाने वाला हूँ बुर्ज खलीफा पे। बुर्ज खलीफा जो कि वर्ल्ड टॉलेस्ट बिल्डिंग है। मैं पहले भी जा चुका हूँ और मैं एक्सपीरियंस आपके साथ चाहता हूँ कि शेयर करूँ। तो चलिए देखते हैं कैसा वीडियो बनता है। Sun come up, ganja smoking, we got rum in the cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor. सो ओके गाइस, अभी हम लोगों ने पास परचेज़ कर लिया है और ये है मेरा पास। बस अभी अंदर का व्यू दिखाता हूँ आपको। पहले यहाँ से सिक्योरिटी चेक होगी, सिक्योरिटी चेक के बाद फिर मैं आपको अंदर का व्यू दिखाऊंगा, अंदर का व्यू क्या है। सो चलिए फिर देखते हैं अंदर क्या है। ये मिनी बुर्ज खलीफा है, ये ऐसा एक स्ट्रक्चर है। चलो आपको फिर मैं दिखाता हूँ ऊपर का व्यू, जो कि असल मायने में क्या एक्सपीरियंस लगता है ऊपर जाके, वो आपसे शेयर करता हूँ। और ये सब स्ट्रक्चर है और कब कैसे बना, ये सारा वो पहले कैसे दिखता था, ये पूरा रेगिस्तान, और इस पे बना है बुर्ज खलीफा। ये कुछ ऐसा दिखता था पहले दुबई, और फिर ये 2005 में ऐसा था स्ट्रक्चर, और 2005 में ऐसा था स्ट्रक्चर पूरा। तो स्टार्ट हुआ कुछ फिर ऐसा दिखने लगा 2006 में। और चलिए आपको दिखा, कुछ ऐसा दिख रहा था बुर्ज खलीफा लेवल 100, तब सिर्फ 100 फ्लोर तक ही था फिर। और ये कुछ ऐसा दिख रहा है 2007 में, 2007 में कुछ ऐसा दिख रहा है। ये काफ़ी स्क्रीन तो बस ऐसी लगी हुई है। और ये है 2008 में बुर्ज खलीफा ऐसा दिखता था, ये कुछ ऐसा दिख रहा था 2009 पे। एंड फाइनली तो 125 floor and level 124 are the levels you're going to visit. Please use the stairs to go up and down, and no limit on your tour. Now inside this lift there's a nice video presentation. Please do not use a flash of your camera. Let's all face this way. Door on that side will open up. 77 seconds to reach up level 125. this is a small safety instructions. This is a small safety instructions, and this is the view. It's amazing. Nice. Wow.
This is world fastest elevator. Amazing experience guys, amazing. ये है छोटा सा व्यू यहाँ का। मैं अभी तक 125th फ्लोर पे हूँ और ये है नज़ारा ऊपर से। ये कुछ ऐसा दिख रहा है ऊपर से। ये मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखा दूँ। ये कुछ ऐसा दिखता है। ये कुछ ऐसा दिख रहा है और ये पूरा दुबई दिखाई मिल रहा है आपको यहाँ से। पूरा दुबई देख सकते हैं आप यहाँ से। ये व्यू, ये अमेजिंग व्यू है गाइस। ये व्यू कुछ ऐसा। बिल्कुल सर। कुछ ऐसा दिख रहा है दुबई। और ये नीचे जो है ये वाटरफॉल है, इसको भी कवर करूँगा मैं कोशिश करूँगा इसको भी कवर करने की। ये पूरा व्यू है, पूरा दुबई का व्यू है ये शेख ज़ायद रोड का व्यू है। ये पूरा 125th फ्लोर से हूँ मैं। और अमेजिंग गाइस, अमेजिंग। आज मैं अकेले नहीं हूँ बुर्ज खलीफा पे। आज मेरे साथ है विष्णु, जो कि ये है विष्णु भाई, और ये है समयाल भाई। समयाल भाई खोए हुए हैं, चलो कोई बात नहीं। और विष्णु भाई बोलिए, आप कैसा लगा आपको? भाई आज तो नज़ारा आ गया, अब तक रात ही नज़ारा आ गया। पट्टे चकदा जिता सही है। रज के एंजॉय किया, रज के। हाँ रज के एंजॉय भाजी, रज के। और भाई ने बोल दिया तो मतलब हद हो गई। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं फिर से सही से, और फिर दिखाते हैं आपको अच्छा भी। सो गाइस, काफ़ी पिक्चर्स क्लिक कर ली हमने और एक्सप्लोर कर रहे हैं। विष्णु भाई भी काफ़ी एक्साइटेड है, यहाँ पे फर्स्ट टाइम आया। मैं तो इससे पहले भी आ चुका हूँ, बट यहाँ पे जब भी आओ एक अलग से एक्सपीरियंस रहता है। ये 124th फ्लोर पे हूँ मैं अभी, और ये व्यू ऐसा है। और ये आपको जूम करके दिखाता हूँ मैं। कुछ ऐसा व्यू है, ये कुछ ऐसा व्यू दिख रहा है। ये शेख ज़ायद रोड है। इट्स अमेजिंग। सो ये 125th फ्लोर पे एक छोटा सा शॉप है, जो कि बुर्ज खलीफा के ब्रांड का है। और आप यहाँ से कुछ भी परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ काफ़ी सारी चीज़ें हैं, टी शर्ट्स है, और मैं आपको दिखा देता हूँ। ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं, आपको अगर पसंद आए तो आप ले सकते हैं। वैसे मुझे तो कुछ ख़ास लगा नहीं, फिर भी आपको पसंद आए तो आप ले सकते हैं। ये है शॉप, ये शॉप का व्यू। ओके, चलिए मैं आपको दूसरी तरफ दिखाता हूँ। ओके गाइस, अभी हम लोग एक्सप्लोर कर चुके हैं पूरा बुर्ज खलीफा 124th फ्लोर और 125th फ्लोर पे। तो अभी चलते हैं हम लोग, और ये हमारा लिफ्ट आ गया। Y'all didn't do it in college? College or elementary school? College. They ain't had no bottles back then in elementary school. Is there a ray phone? Yeah. Are you sweating rain? There ain't too much in there to see. I just knew they was gonna have windows and they could just see us going up. That might be freaky for people. The Marriott got it though. Yeah. And then at night you see how it look when the night when people going out, that's the lights. When you come out. Right. I wonder did that girl ever decide to move? Bless you. Yeah, I think she was possible. Yeah, I thought y'all was on the shade. I mean, a random person just said that on my status, and the person that took our picture said that we were on the shade. This is for the shade. She took the picture yesterday. Yeah, yesterday. Did she? We were, not you, Ray. Crazy niggas like, man, hold on, man.
कैसे बुर्ज खलीफा पूरा कंस्ट्रक्शन पूरा कैसा काम चला, ये पूरा है व्यू। और ये कुछ ऐसा दिखता था, फिर उसके बाद कुछ ऐसा दिखता था, और ये पूरा कंस्ट्रक्शन कैसा बिल्ड हुआ पूरा है ये बुर्ज खलीफा का। और ये उसके बाद कुछ ऐसा, और आपको कुछ परचेज़ करना है बुर्ज खलीफा के ब्रांड का, तो नॉर्मली नीचे में एक शॉप भी है जिससे आप परचेज़ कर सकते हो। मैं आपको व्यू दिखाता हूँ यहाँ का, ये कुछ ऐसा है व्यू। यहाँ पे टी शर्ट्स वगैरह भी अवेलेबल है, और ये चॉकलेट्स हैं। ओके, ये वीडियो जो है राज भाई ने रिक्वेस्ट की थी बुर्ज खलीफा का वीडियो बनाने के लिए। और दुबई मॉल भी बोला था उसने, तो मैं कोशिश करूँगा कितना कवर कर सकूँ। मिनी बुर्ज खलीफा है। ये अभी हम लोग बाहर की तरफ निकल जाते हैं। ओके गाइस, अभी हम लोग दुबई मॉल पे हैं, और अभी लग गई है हमें भूख। अभी हम लोग खाना कंटिन्यू करते हैं। अभी ज़्यादा नहीं, अभी हम लोग मैगी में एक बर्गर ले रहे हैं, और ये है हमारा भोजन पान। पहले भोजन पान करते हैं। और ये हमारे विष्णु भाई सिप ले रहे हैं कोक से, और ये हमारे समयाल भाई भी है। चलते अभी आपको ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा, फिर आपको भूख लगने लगेगी, और चलते फिर खा के फिर वीडियो कंटिन्यू करते हैं फिर। ओके गाइस, फाइनली हम लोगों ने बुर्ज खलीफा एक्सप्लोर कर लिया है, और अभी है हम लोग यहाँ पे वाटरफॉल के वेट कर रहे हैं। 6 o'clock स्टार्ट होगा।
So okay guys, if you like my video, give a big thumbs up and don't forget to subscribe my channel and don't forget to comment also, क्योंकि आपके कमेंट से ही पता चलता है कि कैसा आपको ये वीडियो पसंद आया कि नहीं आया और नेक्स्ट वीडियो कहाँ का होना चाहिए, आप ये कमेंट ज़रूर कर देना। सो बाय बाय।